सऊदी अरब दे वज बारिश पानी एक किथा में ना पे ना पे ये इधर तो कोई पानी जा ये बाहर तो पानी सारा रिंग के अंदर एरड़े को दोस्तों ये बारिश आंधी भी है तो बारिश का माहौल लिखने हैं माहौल क्या गुनाह ही है ना अपना एरड़े को दोस्तों ये तले भी बारिश ही सारी ये अंदरों पानी आ गए मैं दरवाज़ा देना पाया तो पानी दरवाज़ा रिश्ता नहीं पिया सही मैंने तो को बोला मैं खोल के बाहर माहौल लिखे ना वहाँ थोड़ा जी लेकिन बारिश जोर दी ये पानी तले खड़े दिया वो डो ही पानी खड़े दिया ये हाल ही थोड़ी थोड़ी बारिश आंदी भी है इम्कान है ढेर आवन का यानी पानी हाल इतनी जमा कह नहीं दिया इतना पानी जमा थी वही वो तो दिखाने पूरी वीडियो देखनी है और इतना पानी होती सारा है पानी वहां पे होती जिमें नए नहीं होंगी उमें पानी वहां पे होती है साढ़े अपना गुनाह ही है हूँ तौबा तो करेंदे आए अस लेकिन तौबा करने के बाद भला बंदे दुआ गुनाह करांदे ये कहनी कि मैं नेक हाँ मैं पाक हाँ मेरा कोई गुनाह क्या नहीं ये तो अल्लाह पाक जानते जो मेरे क्या गुनाह हैं तो थोड़े क्या गुनाह हैं तेरे कोई दोस्तों पानी अंदरों आ गए दरवाज़ा पहले खुली खड़ा खुलिया खड़ा दरवाज़ा बारिश जरा खड़ा तो ये पानी अंदरों आ गए तो दुआ को कहते हैं दोस्तों ये जो वीडियो देखो तो पानी अंदरों आंदा पे मुकेफ लगा खड़े ये बाहरों डेवना गत्ता भी है कि वो मैं गत्ता कहना देता मैं भूल गया तो ये हूँ को रुके ने इन्हें रोकने का जुगाड़ करन किवें करूँ इको किवें रोकया वने इतनी गत्ते को उत्ते खड़ा दिता वने ये गत्ता उत्ते सेकड़ा दे पानी ना आसी अंदरों ये पानी वो थी खड़सी तो भला उडो वापसी वलिया दी एवं दोस्तों ये सिराना चाहते हैं सिराना रखते हैं इतना खड़ा कर गए चव वे चव चव ये दोस्तों सिराना रख दे तो इन्हें उत्ते वाला बिया रखते हैं वो भी रखते हैं लंबा यानी खड़ा करेंदे हैं लेकिन खड़ा नहीं आंदा तो पास से करेंदे पास से करने के बाद वला देखते हैं वला भी नहीं आंदा अंधा नहीं वला भी ये गत्ता रुकदा नहीं इंदे नाल भी तो कहते हैं रेड़े को दोस्तों ये वक्फा या बचा गया तो ये हूँ मैं एक इन तलो कोई शायद बी डेवन की कुलें खड़ा वहाँ एडे इंजी कोई पई कहानी लेकिन इनका कोई निज़ाम कर वैसूँ ये कोई रोक वैसूँ तो ये उतो डब्बा ला दे दिया ये डब्बा रखते हैं देखते हैं जेकर हिंदे खाड़े तो ठीक है नाते वाल कोई बई शायद कुड़नी पौती रखो दोस्तों इन नहीं खड़ा हूँ गुलने कोई बई इो जी चीज़ जी चीज़ इंदे उतो बराबर आ वने बिल्कुल एक रोक गिना है तो वो गुलने डेदा घना कि लभदी नहीं पई ये बोतल पई है बोतल चेंदे वला हूँ तुम देखो ये बोतल नाल किवें एक रुकने बोतल खड़ी नहीं होंगी लेकिन एक संभाल के बोला इन्हें उत्ते डब्बा रखूँ ये ओके थी वेदी खड़ वेदी एरड़े को दोस्तों ये नहीं खड़ गई है ये गत्ता उत्ते थी गए पानी ऑटोमेटिक रोक गए यानी गत्ता थले थी अगड़ा पानी तले आंदा पिया ये पानी आंदा पिया बाहरों कोलो पानी आंदा पिया तो ये अंदरों वाला ये गत्ते दे विचों पेठा आंदा खैरी को रोक दिते थे हूँ एडो का पानी देखते हैं ये एडो देखो पानी पहला थोड़ा जिहा हूँ चंगा भला पानी खिंड गए अंदरों पे आए तो दरवाज़ा खुलेंदे हैं बाहरों भी देखते हैं निज़ाम माहौल क्या है दोस्तों बारिश आंदी खड़ी है पानी देखो दोस्तों पानी पानी जब मज़ीद वधसी पानी क्योंकि बारिश अजा आंदी खड़ी है जिमें
पहले आंदी पई ना ऊँ तो हुण वध गई है बारिश। तो वो तो दिखेंदे हैं। हाँ तो दोस्तों ये देखो ये वो पानी जरा मैं तो को आ गया ना, ये पानी सारा देखो कितनी जमा थी गया पानी। ये वहां कि है पानी, बारिश आंधी खड़ी है। हवा ही पहले हवा रुक गई है लेकिन बारिश आंधी खड़ी है। मैं तो बाहरों भी दिखे ना थोड़ा जी, मैं इवें नहीं मन सकता बाहरों क्योंकि पानी है सारा। तो ये मोबाइल तो उत्तो रहने वास्ते गत्ता चाहना पाया वाला तो को दिखे ना बाहरों। बाहरों तो देखो कितनी पानी है। तो पानी कितना वेंदा पे तो किडू आंदा पे। एड़े को दोस्तों पानी है एडे सारा वेंदा पे तो इडू आंदा पे पानी। इडो तो को दिखा एड़े को इडो है पानी आंदा पे। रेड़े डी अंदरों पानी सारा अंदरों आंदा पे। फिर अंदरों भी कच्ची जा कह नहीं जा पक्की है, थोड़ी रेत भी है। रेत दे विच पानी इतनी देर खड़दा नहीं रेड़े को मेरी बांह ही पहुँच गई है। ये दोस्तों देखो बारिश है ये साढ़े अपने गुनाहों का ही नतीजा है। साढ़े ही गुनाह हैं जिहड़े असां नमाज़ां छोड़ देने हैं। नमाज टाइम ते नहीं से पढ़ते, टाइम तो सिरो जेरे पढ़ते नहीं से असां जेरे पढ़ते नहीं। ये कहने कि मैं नमाजी हाँ मैं नमाज पढ़दा मेरी ये गलती नहीं थी सकती। ये मैं नहीं आख सकता क्योंकि मेरे भी गुनाह हो सन, लेकिन मेरे गुनाह अल्लाह पाक जानते या मैं आप खुद जानता वहाँ, क्योंकि दिलों के राज अल्लाह पाक ही जानते ना, बंदे तो नहीं जानते। तो मेरे भी गुनाह हो सन। तो तुसां भी कोशिश की करो नमाज 5 वक्त पढ़नी है। नमाज 5 वक्त पढ़ी करो। जो नमाज 5 वक्त पढ़ दो ये जरा तकलीफ है हूँ थियां बनना। ये हूँ डिठे हुए रूम के अंदरों इतना मेरे कमरे से पानी आ गए। ये नहीं तेरे मेरे कमरे के अंदरों पानी आ गए, बिन्ने जी ते भी पानी हो सी, बिन्ने के कमरे में पानी पे गया हो सी। तो इतें ही करना वीडियो का एंड। उम्मीद करना हमारी वीडियो चंगी लगी होती है।